का होगा यहाँ काहे रोक देखो। अरे यार ये दवा खाना तय कि यार सिरप ले ली खांसी आओ। अबे तुम कहाँ सिरप के चक्कर पर हो, बस हमें पास देसी इलाज यार, एक डोज में जड़ से खत्म खा दे। चलो तुम। अमेरिका क्या कहता था, क्या हो तुम? अरे खतरनाक लोग। अरे भाई ये कहाँ फंस गया भाई मैं, भाई ये क्या हो रहा है? कौन है बे? गुड मॉर्निंग माय डियर फ्रेंड। अरे साले मजाक बना कर रख। भाग भाग जूते भाग, तुम्हारा कई चप्पल। अरे भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई, ये कहाँ फंस गया भाई मैं। जय हिंद दोस्तों। तो से क्या मतलब रे साला? क्या दिक्कत है? सर सिर्फ 3 लोगों को सालो तुम सब खा पिए दिए नहीं रहे। अच्छा इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? ठीक है। अरे गजब टू बी बाज आदमी। क्या हुई? 1 मिनट। हाँ रोम रोम भाइयों। अरे ओए, क्या हुई? ये कहूँ नहीं रहे इनका साथ लेकर घूमे थे। चले काहे मारी सिरवा हमका? माय डियर फ्रेंड, वो एक नंबर का बदतमीज था। क्या मैं अपना काम छोड़ दूं? अच्छा कौन काम? माय डियर फ्रेंड, मैंने तो उसे सिर्फ प्राइवेट जेट लेने का प्लान समझाया था, इतने में तो वो गुस्सा हो गया। तो यार वहाँ नहीं ले तो हमका दबा दियो ना जहाजिया। तो डियर फ्रेंड करना कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 3 बंदे जोड़ना। दिया रील कर नहीं यार फोन न देखो भाई, आंखें बहुत दर्द करती हैं। आंखें से पानी गिरत है। एका हल्के में ना लियो यार तुम भाई। ये बवासीर के लक्षण नहीं। एका कोनो जानकार आँखी के डॉक्टर के दिखाओ, जो स्पेशलिस्ट हो आँखी के। हमें यही जानकारी में एक डॉक्टर का हो तो ले चली। हाँ यार ले चलो। यही क्लिनिक या डॉक्टर साहब, इतना खतरनाक डॉक्टर है ना। अपने आँखी से देख ले तो पेशेंट ठीक हो जाता। अच्छा डॉक्टर साहब क्या दिक्कत है? क्या हुई?